उंगलियां चटकाना आदत है, बीमारी नहीं। क्या आप अपने जोड़ों को बर्बाद कर रहे हो? क्रैक, पॉप, स्नैप। सबने कहा था कि उंगलियां चटकाने से आर्थराइटिस हो जाता है, लेकिन क्या सच में ऐसा है? The truth revealed. Good news? साइंस कहता है उंगलियां चटकाने से आर्थराइटिस नहीं होता, वो जोड़ों में बनने वाले गैस बबल्स के फूटने की आवाज है, कोई लॉन्ग टर्म डैमेज नहीं। तो मतलब दादी दादा अब तक आपको बेवजह डराते रहे। But hey, wait, there's a catch. ये हानिकारक नहीं है जब तक इसे लगातार ना करो या जबरदस्ती क्रैक करने लगो। ऐसा करने से उंगलियां सूज सकती हैं या पकड़ कमजोर पड़ सकती है। क्या आप भी सीरियल क्रैकर हो? नीचे बताओ, फॉलो करो ऐसे ही मजेदार मिथ बस्टिंग हेल्थ फैक्ट्स के लिए, क्योंकि